जय जगन्नाथ सांग मैंने आशा करें श्री जगन्नाथ कृपारू आपण मैंने समस्ते भलरे थे। इटा हूँ आम लाइफ फास्ट ब्लॉग वीडियो। आज आम आसीचु इटा खंडाधार जलप्रपात के इटा हूँ आम सुंदरगढ़ फेमस जलप्रपात। आज आम आसीचु खंडाधार जलप्रपात यार विषय हम बतेमु इटा को कहीं लगी प्रसिद्ध इतार इतिहास काଣା ए विषय चलो जानमा। पहुँची जाइए खंडाधार जलप्रपात पाके एखन चलो भीतर के जिमा जानमा इतार विषय काଣା काଣା अच्छे इतिहास काଣା। आसिक पहुँची गलु खंडाधार गेट पाखे आउ गेट भीतर के पशबार लगी एने टिकेट करिक लागसी पर हेड 25 टଙ୍କା आउ बाइक रे आसले 30 टଙ୍କା जदि आपण माने कार रे आसबे हेले 40 टଙ୍କା दई पड़बा। आउ इटा होचे गेट चलो आमे भीतर के जिमा एखन आउ देखमा। गेट भीतर के पशि सारा पर आम माने डाण पटे बाँ पटे दुई पटे दुकान अच्छे आपण मैंने से ठंडा कोल्ड ड्रिंक्स कुरकुरी आ सिंगड़ा बरा भी मिलती आपण मैंने धरिक जी जहाँकि ऊपर गला बेले जदि थका भी लगसी तेने खाई पारे से पानी पुना धरिक जाइए। आ टिके आगे आसला आमर इको कटेज अच्छे जी मैंने दूर दूरांत रही जदि भी रहार अच्छे ये आपण मैंने रहीपारे। इटा हूँ आम छुटिया गेट एठू आमके पशवा के पड़वा तापर आम जीमा सियाड़े आसन जीवा। छुटिया गेट भीतर के पशिगले आप देखुन एटा गोटे छुटिया सेतुटे बुनचे केते सुंदर होइचे आउ दुई पटे बढ़िया दिशे देखूँ केते सुंदर होइचे। तो चलो भीतर आके जिमा आपण मन को देखामु। तो चलो वीडियो खंडाधार आपण मान को ई सब देखबा के मिलबा हमर कार वाल जिप लाइन जिप साइकिल चिल्ड्रेन पार्क ये सब आपण माने इति आसले एंजॉय करि पारबे। भोजी करबा लगी जगह एठी होची आपण माने आसले इति भोजी भी करि पारबे। भोजी करवा जो बहुत बढ़िया पिंडी बनाई आपण मैंने आसले आराम से भोजी करेंगे। फैमिली आनिक भी आप भोजी करेंगे आराम से एंजॉय करेंगे। आम खंडाधार ये चिल्ड्रेन पार्क भी अच्छे आपण मैंने जब कुनाकुनी छुआ भी नहीं आसते चिल्ड्रेन पार्क में से एंजॉय करेंगे। आस देखी चिल्ड्रेन पार्क भितर काଣା काଣା अच्छे आपण मैंने भी देखिए। आपण मैंने चिल्ड्रेन पार्क भितर पशले यही सब चिल्ड्रेन पार्क आमर रोप एक्टिविटी जिप लाइन जिप साइक्लिंग यही सब भितर अच्छे आपण मैंने भीतर के गले भितर एंजॉय करेंगे। आउ तार टिकेट हो जाए पर हेड 20 टଙ୍କା लेखा। आ छुआ मैंने भी भितर खेलुन देखो छुआ मैंने केते सुंदर खेलुन आपण मैंने जान थे जेन के गले भी हमार दरकार पड़े। आउ एठी से सुविधाटा भी अच्छे आपण एठी आसले भी किसी असुविधा नहीं शौचालय में अच्छे देखो आप देखो यहाँ हमारे खंडाधार ऊपर के जीवार के सुंदर पाहुच बने देन आप आराम से चल चली जापार ऊपर के चढ़ी। सीढ़ी बहुत लंबा अच्छे बहुत दूर जावाक पड़ो है मुझे आपको फास्ट रू कही आप गेट रू खाइबार लगे कोल्ड ड्रिंक्स वाटर ये सब नहीं आसवे आ बाटे थका लगे खाइबे फिर जी खाती आम धरिक आईचु पूरा जरी ये गोटे बढ़िया जिनटे लिखाई आपने देखो ये लिखाई अरण्य सुजयी वायुमंडल ताबिना न मिले सृष्टि जड़। अरण्य ना आम वायुमंडल के दूषित हो जान आजकल बहुत गज काटुन जेन जगह गज कटा हो जगह वायुमंडल के दूषित आउ जान आप गछ बिना जड़ भी संभव नहीं। जादे भी सर्वभूत शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। भाई मैंने आसला बड़े माने बाटी माँ दुर्गा मंदिर अच्छे आपण मैंने दर्शन कर माँ दुर्गा दर्शन कृपा लाभ पाइबे निश्चय खंडाधार आसले। जय माँ दुर्गा। आसू आसू आम थकी गलु बोले आम यहाँ नास्ता आनी खाइबार लगे देखो ना
बरा आउ सिंगड़ा भी आनू चना आनचु कोल्ड ड्रिंक्स भी आनचु आ पीमु आ फिर खाई सारे फिर जीमु। फाइनाली बहुत समय पर ऊपर के पहुँचलु आम 10 मिनट होगलान ये बस बहुत मजा लगुचे। आपण मैंने भी आसुन थे देखते केटे सुंदर वाटरफॉल टाक आनके आसपा के रास्ता भी भल अच्छे आपण मैंने आसुन पिकनिक करवार भी सुविधा अच्छे आसिक फैमिली नहीं भी आसबे ये भोजी करें भोजी खाई भी देखिपारे आउ देखूँ आपन को बेक कमरा करी देखो जमी वाटरफॉल देखूँ ये तल टाक तल आई बहुत सारा भाई मैंने भी आई बसिक एंजॉय कर बहुत मजा लगुचे। यहाँ हूँ उपरटा एखन तो हमार फेब्रुआरी मास होगा पानी टिके कम पड़ुचे कि वर्षा मास पूरा ये कभर हो पड़सी पथर भी किसी दिशे बहुत सारा पानी पड़सी माने 12 मास ये पानी पड़सी हेले भी एखन टिके फेब्रुआरी मास ना टिके कमी जाइए वर्षा मास बहुत जोर पानी पड़सी आउ एते तो जंगल भी नुहे घंच जंगल भी नुहे गाँ गहली बागी रहे कि फिर भी देखूँ यहाँ पछाड़े से सुंदर जंगल अच्छे आउ सनसेट बोले आहू सुंदर दिसे आम यहाँ 4 बजे जा बाकी लगुचे कहीँ फाइनाली गाइस एनके आसबार ले तुमके यहाँ हूँ आमर सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्टर लहणीपड़ा ब्लॉक रे आसुचे जेनटी कि आमर ओडिशार सेकेंड हाईएस्ट वाटरफॉल है तो बुलबार ले आपण मैंने भी जनता ले आसुन आउ सेकेंड हाईएस्ट माने तो बुझी पारुते पूरा काଣା है तो आउ जहाँ बतावे दादा बतावे तो चलो हाँ आपन मोर आनु पर्सनल रिक्वेस्ट करते आपन मैंने थोड़े आसिक बुलिक जाऊँ बहुत मजा लगवा एंजॉय करबे पिकनिक भी करी जे पिकनिक लगे भी जगह अच्छे केटे सुंदर बनाई सेने भी आउ फोटो फुटी सब ये उठेबार भी सुविधा अच्छे माने फोटो आप फैमिली भी आनिक फोटो की संगे संगे फोटो बाहर कर नहीं जी सब सुविधा अच्छे आसले किंतु एने हमर कहीं माने 700 सीढ़ी चढ़ी आसवाक पड़वा से लगी आपण मैंने तलुका किनिक टिफिन फिफिन बाटे भूख भूखा लगले आप खाइबे फिर आसबे आ एंजॉय करबे जीवे। आम इनके छुआ बेलू आसचु एखन तो बहुत सारा डेभलप हो गलान ओडिशा टूरिज्म आड़ू आगे एंता पाहुच भी नहीं पथर आम चल चली आसलु एखन बहुत किसी सीढ़ी हो बहुत किसी बन जाइए माने आशा करें वीडियोटा आपण मान के भल लगी आदि भी वीडियो रे किसी भूल भटका हो तो थी निहाती नुआ वीडियो है आमर एटा नुआ करूँ आमर भूल क्षमा करदे आम आपन को क्षमा मांगुँ आदि भल लगी वीडियोटा हेल्ले लाइक सब्सक्राइब करदे आमर चैनल रे एंता ही वीडियो आसवा आउ नेक्स्ट टाइम भी आम एंता वीडियो नहीं करी आपण मान को आसमु आउ लास्ट तक देखि आपण मान को बहुत बहुत धन्यवाद। जय जगन्नाथ जय माँ समले जय बजरंगबली।